अस्सलाम वालेकुम नाजरीन एंड वेलकम टू डिफेंस पॉइंट यूट्यूब चैनल। नाजरीन मोहतरम, आज की वीडियो में तमाम पाकिस्तानियों के लिए एक इंतहाई अच्छी खबर है और ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जो पाकिस्तान के दिफाई साजोसामान से दिलचस्पी रखते हैं। पाकिस्तान ने अपने दिफा को मज़ीद मजबूत तरीन बना लिया है। पाकिस्तान के तमाम दुश्मन मुल्क ख़ास तौर पर भारत के लिए मौत का सामान तैयार हो चुका है, जो कहता है कि पाकिस्तान तो एक सुई तक नहीं बना सकता। दोस्तों, ऐसा कहने वाले भारत के मुँह पर तमाचा है, क्योंकि हाल ही में पाकिस्तानी इंजीनियर ने एक बार फिर टेक्नोलॉजी की दुनिया में अपना मुकाम ऊंचा कर दिखाया है कि जिससे भारत की नींद हराम हो चुकी है। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान ने मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम को न सिर्फ तैयार कर लिया बल्कि उसका एक कामयाब तजर्बा भी कर लिया। नाजरीन मोहतरम, ये मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम कब और कैसे मुकम्मल हुआ और दुश्मन को कितनी दूरी से टारगेट कर सकता है और इसके अलावा इसकी दूसरी खूबियों से आपको आगाह करने से पहले मैं उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता चलूँ जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं, और साथ ही में नए आने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ दोस्तों से गुजारिश है कि वो भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल के आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली मालूमात पर मबनी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नाज़रीन मोहतरम, पाकिस्तान ने अपने दुश्मन मुल्क भारत के मुकाबले में अस्करी मैदान में फतह और कामयाबी का सफर जारी रखते हुए फतह 1 मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम का 7 जनवरी 2020 को कामयाब टेस्ट किया था। DGISPR की जानिब से तफसीलात को बताते हुए कहा है कि इसमें इस्तेमाल होने वाले रॉकेट गाइडेड मिसाइलों की तरह ही काम करते हैं, जिसके मिसाइलों में कन्वेंशनल वार हेड को रखा गया है जो दुश्मन के इलाके में उसकी फौज को निस्तो नाबूद करने का मुकम्मल इख्तियार रखता है। इस मिसाइल सिस्टम की रेंज ISPR के मुताबिक 140 किलोमीटर तक है। दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों को ये भी बताता चलूँ कि इस मिसाइल सिस्टम को खास दुश्मन के इलाकों में अटैक करने के लिए तैयार किया गया और इसकी एक्यूरेसी इंतहाई अहमियत की हामिल है। आने वाले दौर में इस मिसाइल सिस्टम के और भी वर्जन बनाए जाएंगे। इस मिसाइल सिस्टम के पहले वर्जन का नाम फतह 1 रखा गया है, जिसका अब कामयाबी से टेस्ट भी हो चुका है। इस मिसाइल सिस्टम का तजर्बा करना ही था कि सदर पाकिस्तान और वजीर आजम पाकिस्तान समेत चेयरमैन ज्वाइंट ऑफ चीफ स्टाफ कमेटी और आर्मी चीफ ने इस कामयाबी पर तमाम पाकिस्तानी साइंसदानों को मुबारकबाद दी है और दिली खुशी का इजहार भी किया है। अगर आप भी अपने इन साइंसदानों की अजीम कारकर्दगी से खुश हैं तो कमेंट सेक्शन में अपनी खुशी का इजहार करते हुए एक जुमला जरूर लिखिए। अपना बहुत सा ख्याल रखें और मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।